और ये फिलहाल आप अभी देख रहे हैं नज़ारा MR10 ब्रिज के ऊपर से। पूरा ऊपर से नहीं, धीरे धीरे देखोगे आप ऊपर से। और हमारी पुरानी स्टाइल तरी तरी होना। अच्छा ये शैडो है एक्चुअली, ये तरी नहीं हुई है। मुझे लगा कि हमारे इन टी पॉइंट्स की जो है तरी अच्छे खासे हो गई है। अच्छा पेंटिंग भी हो गई है दोस्तों, अगर आप देख पा रहे होंगे तो ब्रिज के जस्ट पीछे जो है, ये पिलर्स के भी पीछे अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये हमारा ISBT टर्मिनस जो बनने वाला है, इसकी भी काफ़ी साजो सज्जा हो चुकी है। और अगर नीचे देखेंगे तो नीचे भी अच्छी खासी क्लीनलीनेस, सफाई देखने को मिल रही है। ये संकेत है कि जो बोरिया बिस्तर है वो यहाँ से उठाया जा रहा है। यहाँ पर ऑलमोस्ट काम ख़त्म करके अब जो डेरा है वो कहीं और लगाया जाएगा, क्योंकि ये भी बहुत त्रास्त हो चुके हैं, बस ख़त्म किया जाएगा। और जैसा कि मैंने बोला था, त्रास्त हो चुके हैं। तो ये यहाँ पर सेगमेंट का काम चलता हुआ जैसा कि आप देख रहे हो, बहुत ही खूबसूरती के साथ हमारे जो वर्कर भाई हैं वो इसको अंजाम देते हुए। और आगे सेगमेंट्स के सपोर्ट के लिए अगर आप देखेंगे तो ये जो सस्पेंशंस है ये उन सेगमेंट्स को सपोर्ट करने के लिए होता है कि सही तरीके से। और ये टिपिकल इंडियन सिचुएशन, ईमानदारी से जो 5 लगे हुए हैं काम करने, ये भाई फ़ोन पे लगे हुए हैं। और इधर भाई वो देखो वो अपने लटके हुए हैं। हमारे पुराने वीडियोस में आपने शायद से देखा होगा कि हमने इस सेगमेंट लॉन्चर को बड़ी बारीकी से इसके अंदर भी जाकर दिखाया है। ये देखो, गर्मी तो भाई बहुत झुलसाने वाली है। बॉटलों को भी देखो यहाँ से ऊपर भेजने का कितना बढ़िया तरीका यहाँ से ढूंढा गया है। और वो क्रेन का आप अगर देखेंगे तो उसका ऑपरेशन देखिए, कितनी बारीकी से उसका ऑपरेशन हो रहा है। कोई भी चीज़ हड़बड़ी में नहीं होना चाहिए, फटाफट, जैसा मेरी आदत है फटाफट फटाफट बोलने की, वैसी कोई भी चीज़ नहीं होना चाहिए। और ये जो पीछे आप देख रहे हो, ये हमारा MR10 स्क्वायर, और उसी के नज़दीक में हमारी मेट्रो यहाँ से कुछ इस प्रकार से आती हुई दिखेगी। तो आई होप आपको मेरी ये अपडेट्स पसंद आ रही होगी। अगर आ रही है तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। जैसा कि मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ, आपके यही कमेंट शेयर्स लाइक्स जो होते हैं वो हमारे लिए उत्साहवर्धन का काम करते हैं। तो प्लीज़ इसको लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और आगे के अपडेट्स तो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, और ये अपडेट आपको कैसी लगी इसके लिए कमेंट भी कर देना, तो हमारे लिए भी काम हो जाएगा। और ये जो भाई लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं इनका भी थोड़ा सा उत्साहवर्धन हम कर देंगे, थोड़ा सा इनको भी फेमस कर देंगे। ठीक है, बाय बाय।